रास्ते को रोका हुआ है और यहाँ से ट्रैवलिंग नहीं करने दे रहे हैं। आप देख सकते हैं जिस तरीके से ये धरने पर बैठे हुए हैं। अभी सामने से गाड़ी आ रही है, देखना उसको देखकर देखते हैं वॉयलेंट होते हैं या नहीं। काफ़ी शांत माहौल में नज़र आ रहे हैं फ़िलहाल ये, वो किसी को मानहानि पहुँचाने के भी चक्कर में नहीं है। ये आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 लगभग 12 से 15 है और ये गाड़ी आई है अभी आकर रुक गई है। देखते हैं क्या करते हैं भाई। देखो फ़िलहाल बिल्कुल शांति से बैठे हुए हैं, गाड़ी को देखकर भी वायलेंट नहीं हुए हैं और ना ही इनका यहाँ से धरना प्रदर्शन को हटाने का कोई मन है। एक और गाड़ी के पास में निकल कर आ गया है, शायद गाड़ी को ही देख रहा है। ये देखें आप उसको किस तरीके से घूर रहा है। ओ हो गाड़ी को घेर लिया भाई। ये देखें गाड़ी के पास में ही जाकर बैठ गया है। शायद गाड़ी वाला वापस लेगा गाड़ी को। नहीं नहीं नहीं, अभी तो वापस नहीं ले रहा है, उसकी वीडियो बना रहा है। उसके पास में जाकर जो बैठा है भाई कितने खतरनाक जानवर हैं ये। देखो किसी की भी हिम्मत नहीं है यहाँ से निकलने की।